हाँ मान लीजिए सामने भाई वहाँ क्या मसाला जाता है तो मसाला जाने का मतलब कि फायर भी लोग रख देते हैं मजदूर आदमी, तो उनको मना भी नहीं कर सकते, कहते गिर रहे हैं तो भाई दस लोग का दिक्कत सही आराम से प्लेट यहाँ लाई क्या है आँख दरे में उधर है यहाँ तक आई प्लेट। हाँ ये नहीं प्लेट तो लगे जो बता देते हैं कैसे